तक का सबसे कमाल का ट्रिक। देखिए, ये रबर बैंड किसी तरह ग्लास के हैंडल के आर पार चला गया है। हालांकि ये नामुमकिन लगता है, लेकिन आप भी इसे कर सकते हैं और ऐसा करके आप सबको हैरान कर देंगे। इसके लिए आपको चाहिए एक रबर बैंड और ग्लास।